वेलकम टू माय चैनल एक्यूप्रेशर थेरेपी। आज मैं आपको कफ से रिलेटेड एक्यूप्रेशर पॉइंट बताऊंगी। देखिए ये बहुत ही इफेक्टिव पॉइंट्स मैंने लिए हैं। सो लेट्स सी एक्यूप्रेशर फॉर कफ। इसमें मैंने क्या लिया है, एक तो हमारा जो स्पाइन में थोरैसिस वर्टिब्रा होता है उसका पॉइंट है, यूरिनरी ब्लैडर का पॉइंट है और हमारा हैंड में रिफ्लेक्स पॉइंट है। सो सी thoracic 1 for cough. Its location, see here, thoracic 1 back area of spine. This is the area of spine. thoracic 1 जो हमारा शोल्डर लाइन स्टार्ट होगी, देखिए ये नेक यहां पर हमारा खत्म हो रहा है, एंड पॉइंट ऑफ नेक, दिस इज द लाइन, स्टार्टिंग लाइन ऑफ शोल्डर, मिड स्पाइन पर ये पॉइंट है, इट इज ऑन स्पाइन। thoracic 1, राइट, इट इज फॉर कफ। इस पर प्रेशर कैसे देंगे, देखिए इस पॉइंट पर या तो आप सर्कुलर मसाज देंगे, राइट, विथ यू कैन यूज 1 और 2 फिंगर, थंब सबसे बेटर होता है, राइट। तो इधर हम क्या करेंगे, थोड़ा आप से इसमें ऑयल लगा सकते हैं। देखिए स्पाइन पर जब भी हो तो ऑयलिंग इज वेरी गुड, सो आप से इसमें ऑयल लगाएं, अगर लगाएंगे तो अच्छा है, अदरवाइज यू कैन यूज सर्कुलर मसाज विथ 2 फिंगर्स, राइट, दिस वे, मीडियम लेवल प्रेशर, राइट, इन दिस वे फॉर मिनिमम 3 to 5 मिनट। एक पॉइंट पर आप क्या है प्रेशर दे सकते हैं, राइट, 3 मिनट इज गुड, राइट। नेक्स्ट इज urinary bladder 45 meridian point, right, located 2 finger width outside from the mid of 6th and 7th vertebra. इसका क्या है, thoracic vertebra। अभी हमने thoracic ही देखा, ये thoracic का स्टार्टिंग 1 पॉइंट है। अबाउट इसका क्या लोकेशन है, हमारा UB45, इसकी लोकेशन क्या है, हमारा ये स्पाइन का वर्टिब्रा कॉलम है, राइट। ये thoracic 1 था, तो thoracic 6 and 7, राइट, सी हियर, ऐसे है, एज्यूम कीजिए यहां पर 1 बताया मैंने, तो अबाउट 6 and 7, यहां पर 6, यहां पर 7, इसका जो मिड है, इट इज मिड, इसका मिड ये है, राइट, ये यहां पर स्पाइन है, 6, 7, 2 फिंगर विड्थ आउटसाइड, यहां पर बोथ साइड, दिस इज स्पाइन, एज्यूम इट इज स्पाइन, राइट। इस तरह से वर्टेब्रेस बने रहते हैं, ऐसे ऐसे, राइट, मैंने आपको शो किया है डिटेल में। तो यहां पर जब 1 है तो यहां पर 6, 7 हम यहां एज्यूम करते हैं, इसका जो मिड पॉइंट है 6 and 7 का मिड पॉइंट, राइट, और इधर से हमको 2 फिंगर विड्थ आउटवर्ड्स, आउटसाइड, तो ये यहां पर आएगा इन बोथ साइड, यहां पर भी 2 फिंगर विड्थ आउटवर्ड्स, राइट। इट इज द लोकेशन ऑफ UB45, राइट। सो सी हियर, यहां पर 1, 6 और 7 के बीच का हमने मिड पॉइंट लिया, यहां पर एज्यूम कीजिए इससे थोड़ा ऊपर 6, ये 7, ये मिड पॉइंट था, 2 फिंगर विड्थ आउटवर्ड्स, मैंने अभी समझाया, बोथ साइड, इट इज द लोकेशन। तो हम देंगे सर्कुलर मसाज विथ मीडियम लेवल ऑफ प्रेशर, 2 फिंगर्स और थंब, जो भी कंफर्टेबल लगे, यू कैन यूज सर्कुलर मसाज विद मीडियम लेवल ऑफ प्रेशर बोथ साइड, राइट। यहां पर भी इसी तरह से आप देंगे तो इमीडिएट आपको क्या होता है, रिलीफ मिलता है, इमीडिएटली रिलीफ मिलता है। जो कफ होता है, सोर थ्रोट के बाद में देखिए फीवर होता है, देन कोल्ड के बाद भी जब कफ हो जाता है तो इमीडिएटली ठीक नहीं होता है, अराउंड 10-12 डेज लग जाते हैं। तो अगर आप इस तरह से इस पर मसाज देंगे, ऑयल में सजेस्ट करी, थोड़ा सा वार्म कर लेंगे सिसमे ऑयल को, उसके बाद में ये बहुत इफेक्टिव रहता है। एंड लास्ट इज point below index finger on palm. See here,
इंडेक्स फिंगर का एंड, यहां से इंडेक्स फिंगर स्टार्ट हो रही है, यहां इसके साइड में आ जाएंगे बिल्कुल, राइट। इंडेक्स फिंगर के साइड में आएंगे, यहां पर आप इस तरह से फिंगर रखेंगे तो फिंगर का हाफ, अबाउट हाफ, तो हाफ इसका यहां पर आएगा, राइट। यहां पर, यहां कैसे, इंडेक्स फिंगर, उसका हम क्या करेंगे, लास्ट पॉइंट पर इस तरह से फिंगर रखेंगे, हम इसका हाफ ले लेंगे, तो ये इट इज द एरिया। प्रेशर देंगे हम, प्रेस, स्टे फॉर 4 to 5 seconds, release, press with medium level of pressure, release। इस तरह से फिर देखिए, मैं समझाती हूं, फिर से देखिए इसको, इंडेक्स फिंगर, इसका लास्ट में ऐसे फिंगर रखेंगे आप, एक 1 फिंगर विड्थ एंड पर रखेंगे यहाँ पे इसके, और उसके बाद में आप खुद एज्यूम करेंगे उस फिंगर का हाफ, राइट, यहां, तो इट इज द लोकेशन इन बोथ हैंड। यहां पर भी, यहां पर ऐसे फिंगर रखी मैंने, तो इसका यहां आ रहा है उससे हाफ, राइट। सो प्रेस, रिलीज, प्रेस, रिलीज। सो मैंने 3 पॉइंट बताए, राइट। thoracic 1, right, and UB45 between 6 and 7 vertebra, and last is below index finger। ये बहुत ही इफेक्टिव पॉइंट है, जब कफ खत्म नहीं होता, बहुत प्रॉब्लम होती है, तो उससे पहले जैसे ही आपको लगता है, या किसी को रेगुलर भी रहता है, इसको प्रेस कीजिए रेगुलर, ट्वाइस अ डे। अगर बहुत ज्यादा कफ है तो 3 times a day फॉर एटलीस्ट 2 मिनट, अदरवाइज 3 मिनट, राइट। सो आई होप आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो इसको शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स, टेक केयर।